May I have your attention, please? 12621 Tamil Nadu Express From Chennai Central via Nagpur, Bhopal is arriving on platform number 4. कृपया ध्यान दीजिए 13008 उद्यान आभा एक्सप्रेस रोहतक के रास्ते श्री गंगानगर से आने वाली, आगरा कैंट टुंडला के रास्ते हावड़ा को जाने वाली प्लेटफॉर्म नंबर 4 से चलने को तैयार है।